નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો અંદર આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં આ પાઠનું નામ છે દો લઘુ કથાઈ આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

कथा नायक भारत पाकिस्तान सीमा रेखा देखने के लिए गए तो जवाब माओ से ऑप्शन कथा नायक और पाकिस्ता, पाक के बीच की सीमा रेखा देखने गया तो जवाब माओ ऑप्शन ख उसकी पत्नी के साथ तीजो प्रश्न पाकिस्तान की ओर से भारत की सीमा में किसका दल घुस आया जवाब माओ ऑप्शन ख बकरियों का दल चौथो प्रश्न पठान सैनिक देखने में कैसे थे जवाब ऑप्शन प्रश्न नंबर बी। निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए। प्रश्न पठान सैनिकों ने कथानायक के साथ कैसा बर्ताव किया जवाब पठान सैनिकों ने कथानायक के साथ मित्रता पूर्ण बर्ताव किया बीजो प्रश्न निंद में लेखकर निंद में लेखक के मुंह पर क्या गिरा जवाब नींद में लेखक के मुंह पर मीना पक्षी का एक गिरा तीजो प्रश्न कथानायक के बेटे की मृत्यु कैसे हुई थी जवाब कथानायक के बेटे की मृत्यु सांप के काटने से हुई थी प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो दो वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न भारत पाक एक दूसरे के प्रति संकालु क्यों थे भारत पाक दोनों कभी एक ही देश थे बंटवारे के बाद दोनों पराये हो गए थे इसलिए दोनों का एक दूसरे पर उतना विश्वास नहीं रह गया था इसलिए दोनों एक दूसरे के प्रति संकालु थे बीजो प्रश्न भारतीय कमांडर ने कथानायक के कान में क्या कहा कथानायक के साथ सीमा के पास भारत के अठारह सशस्त्र सैनिक और कमांडर थे कमांडर ने उसके कान में कहा कि उधर के सैनिक उसे चाय के लिए बुला सकते हैं पर वहाँ वह पर वह वहाँ जाए नहीं पता नहीं क्या हो जाए क्योंकि अभी हाल में हमने उनके तस्कर भी मारे हैं तीजो प्रश्न मेनों का झुंड क्यों अर्थनाथ करने लगा जवाब एक दिन वह बिस्तर पर लेटा था और उसने मुंह पर मेना का चूजा आ उसने उसे उठाकर आंगन में फेंक दिया जिस जिसे पास बैठी बिल्ली लेकर भाग गई यह देखकर मीनो का झुंड करने लगा चौथो प्रश्न तो कथानायक की पत्नी मूर्छित होकर क्यों गिर पड़ी कथानायक का एकलोता और आँखों का तारा बेटा सांप के काटने से मर गया था घर में रोना पीटना शुरू हो गया कथानायक की पत्नी को इससे बहुत सदमा लगा और वह मूर्छित होकर गिर पड़ी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के पाछा पंक्तियों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न पाकिस्तान पठान सैनिक के निमंत्रण को सुनकर कथानायक ने क्या कहा जवाब पाकिस्तानी पठान सैनिक ने कथानायक को अपनी सीमा में चाय पीने के लिए निमंत्रण दिया भारतीय कमांडर कथानायक को पाकिस्तान की सीमा में न जाने की चेतावनी दे चुका था उसी को ध्यान में रखकर कथा नायक ने पठान सैनिक का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उसे उसके साथ चाय पीकर बहुत खुशी हो, होती लेकिन उसे आज ही वापस लौटना पड़ेगा वक्त वक्त की कमी है इसलिए वह माफी चाहता है बीजो प्रश्न मनुष्य की अपेक्षा पर, परिंदे क्यों बेहतर होते हैं? जवाब धर्म और राष्ट्रीयता के नाम पर मनुष्य एक दूसरे से भेदभाव और शंका अविश्वास करता है परिंदों में मनुष्य जैसी सोच नहीं होती वे मंदिर और मस्जिद में फर्क करना नहीं जानते वे जिस पर चाहते हैं उस पर बैठ जाते हैं उनके लिए सभी धर्म और देश समान है धर्म और राष्ट्रीयता के नाम पर वे लड़ते झगड़ते नहीं है इसीलिए मनुष्य की अपेक्षा परिंद परिंदे बेहतर है त्यारीजो प्रश्न कथा नायक को किस पीड़ा ने भीतर तक झकझोर दिया जवाब चार पांच साल पहले कथा ने मैना के चूजे को आंगन में फेंक दिया था वहां से बिल्ली उसे झपट ले गई थी चूजे के शोक में मैना पक्षियों ने देर तक आर्तनाद किया था वर्षों के बाद सांप के काटने से कथा के प्रिय पुत्र की मृत्यु हो गई घर में रोना पीटना शुरू हो गया और माता होश हवास खो बैठी यह देखकर कथानायक को चिड़िया के उस बच्चे का ध्यान आया जिसे उसने आंगन में फेंक दिया था और बिल्ली उसे झपट ले गई थी कथानायक के घर में सब उसी तरह हो रहा था जैसा मैना पक्षियों तथा छोने की माता के झुंड का आरतनाद था उस पीड़ा की दर्दनाक स्मृति ने लेखक को भीतर तक हिला दिया प्रश्न आशा स्पष्ट कीजिए पहलू जी हाँ जनाब हमारी है जानवर है फर्क करना नहीं जानते। भारतीय सीमा से बकरियों का एक दल पाक सीमा में चला गया था वह दल कुछ समय बाद कुलाचे भरता हुआ भारतीय सीमा में वापस आ गया इस पर पाक पाकिस्तान सीमा का सैनिक भारतीय सीमा के सैनिक से पूछता है कि क्या बकरियां आपके देश की है उसका आशय यह था कि देखिए ये हमारे देश में आ गई थी इस पर भारतीय सैनिक विनम्रता से कहता है हा हमारे देश के ही है इनकी गलती नहीं है ये जानवर है इन्हें पता नहीं है कि आपकी ओर दूसरा देश है और हमारी ओर दूसरा देश बीजू मुझे आप इतना मूर्ख कैसे समझते हैं मैं इंसान हूँ अपने पराये में भेद करना मैं जानता हूँ इतना विवेक मुझ में है सीमा रेखा को देखने आए उस व्यक्ति से भारतीय सीमा का सैनिक कहता है कि पाक सेना के सैनिक आपको चाय पीने के लिए बुलाएंगे तो आप उस और मत जाएगा क्योंकि वहाँ कुछ भी हो सकता है इस पर वह आदमी उसे जवाब देता है कि वह एक इंसान ही इंसान को अपने पराये में भेद करना आता है इतना विवेक उसमें है अर्थात पराये इंसान से